क्या तुमने कभी सोचा है कि हम हिचकी क्यों आती है? हमने तो बचपन से ये सुना है कि जब भी हमें कोई याद करता है तो हमें हिचकी आती है। तो मैं बताता हूँ इसके पीछे क्या वजह है। तो सुनो, हमारे लंग्स के नीचे और पेट के ऊपर एक डायफ्राम होता है और ये मसल्स ऊपर नीचे होता रहता है ताकि लंग्स को जगह मिल सके सांस लेने की। अब होता क्या है, जब हम ज्यादा खाना खा लेते हैं और इतना खा लेते हैं कि हमारे पेट में पानी की भी इच्छा नहीं होती, तो हमारा पेट फूल जाता है और वो इतना फूल जाता है जिससे हमारे डायफ्राम को फैलने की जगह नहीं मिल पाती और जिस वजह से वो मतलब वही डायफ्राम और लंग्स सही तरीके से काम नहीं कर पाते। जिससे होता क्या है कि गले की मसल सही तरीके से काम नहीं कर पाती, जिससे हमें हिचकी आती है।